बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछले 24 घंटों के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ बालाई वस्ती और बाज़ जनूबी इलाकों में भी तूफ़ानी आंधी और शदीद गरज चमक के साथ बारिश और ज़ालाबारी रिकॉर्ड हुई। सबसे ज़्यादा बारिश नूरपुर थल 42, मरी 17, झंग 12, बहावलपुर 12, खानेवाल 10, जबकि कसूर और मुल्तान में 9 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। किसान शहरी तैयार हो जाएँ, बारिशें अभी ख़त्म नहीं हुई बल्कि बाकायदा प्री मानसून बारिशें शुरू होने वाली हैं। जी हाँ नाज़रीन, आज से 22 मई तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। सिर्फ चंद इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान मौजूद। ताहम बड़ी खुशखबरी, तारीख याद फरमा लें, 23, 24, 25 मई से प्री मानसून बारिशों के सिलसिले पाकिस्तान में ज़्यादा शिद्दत के साथ दाखिल होंगे, जो आने वाले कई रोज़ तक वक्फे वक्फे से जारी रहेंगे। मगरबी सिलसिलों के साथ बहीरा अरब से मिलने वाली हवाओं के बायस 23, 24 मई से 31 मई तक और जून के आगाज़ में कश्मीर के बल्तिस्तान, पेशावर समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा, बालाई वस्ती और जनूबी पंजाब समेत सूबा पंजाब और कराची समेत सूबा सिंध के ज़्यादातर अजला और सूबा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी शदीद आंधियाँ चलने और गरज चमक तेज़ हवाओं के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और ओले पड़ने की तवक्को भी है। इस दौरान मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की मिकदार 50 मिलीमीटर से भी ज़्यादा होने का इम्कान है।